फ्रेंड्स, आज हम सीखने वाले हैं F12 के बारे में। F12 में हमें क्या करना होता है, फर्स्ट एंड सेकंड लेयर को एक साथ मैच करना होता है। पिछले वीडियो में हम बताए थे एडवांस क्रॉस के बारे में। उस वीडियो को अब देख लेना, नहीं तो आप 1 मिनट के अंदर क्यूब को सॉल्व नहीं कर पाओगे। अब उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर उसे देख लेना। अब ये वीडियो हमारा स्टार्ट करता हूँ। F12 में एक केस होता है जहाँ कॉर्नर पीस और एज पीस का वाइट हमारा राइट साइड पे होता है और ऐसे एज पीस हमारा पीछे होता है और उसके ऊपर एक तरफ ब्लू एक तरफ रेड, मतलब अपोजिट कलर होता है। उसे हमें ऐसे होल्डिंग पोजीशन रखना होगा और ये है 3 मूविंग सेट के लिए इसे छोड़ देना होगा, मतलब ये 1 2 3 करके इसे मैच कर देना होगा। और उसके बाद हमारा एक और केस आता है जो है ये। इस केस में हमें मिलता है एक एज और एक कॉर्नर जिस पर भी वाइट राइट साइड पे फेस कर रहा है, परंतु उसके ऊपर एक दोनों एक ही जैसा कलर होता है, जैसे ये। इससे पहले हमें एक ब्लैंक जगह को हमें हमारा पीछे रखना होगा और हमें R प्राइम कर U2 कर मतलब हमें इसको इधर लाकर हमें इसे मैच कर ये 2 पेयर बनाना होगा और उसके बाद हमें इसी को मैच कर वाइट पर भेज देना होगा। अब देख सकते हैं ये 2 मैच हो गया। F12 में और कई केसेस होते हैं, जैसे है ये। इसमें क्या होता है, ये एक एज पीस और ये कॉर्नर पीस का वाइट ऊपर फेस करता है और एज पीस ऐसे ही होता है। हमें पहले इसके कलर के साथ इसे मैच कर इसके ब्लैंक फेस को हमें हमारा सामने की तरफ रखना होगा और उसके बाद इसे तो हमें पता है इधर आना है, इसलिए हमें पहले इसका अपोजिट साइड भेजकर इसको मैच कर देना होगा। हम देख सकते हैं ये दोनों जॉइंट हो गया, एक पेयर बन गया है। उसके बाद हमें इसे इधर लाकर हमें यहाँ मैच कर देना होगा। अब देख सकते हैं ये मैच हो गया। एक और केस होता है जो है ये। इधर क्या होता है, दोनों अलग अलग कलर, इधर भी दोनों अलग कलर, दोनों मैच कर होता है। पहले उसके लिए हमें क्या करना है, हमारे पीछे एक ब्लैंक जगह रखना होगा, जैसे आप देख सकते हैं ये। और उसके बाद हमें इसको नीचे लाकर U2 करना होगा और अब देख सकते हैं कि ये 3 मूविंग सेट के लिए रेडी हो गया। और उसके बाद हमें इसे 3 मूविंग सेट कर मैच कर देना होगा। F12 में और कहीं केसेस होता है, जैसे यह है हमारा आज का वीडियो का लास्ट केस, जो ये होता है इधर अपोजिट कलर, इधर ऑरेंज कॉर्नर के लिए रहता है और ये वाइट ऊपर फेस करता है। उसके लिए पहले हमें पीछे ब्लैंक जगह रखना होगा और इसे नीचे लाकर इसे साइड में कर देना होगा और उसके बाद हमारा इस कलर के साथ इस कलर को मैच करना होगा, मतलब सेंटर के कलर को मैच करना होगा। ये मैच करके ये कॉर्नर इसको इधर ऐड होना है, इसलिए पहले हमें इसके ऑपोजिट साइड को नीचे लाकर U2 कर देना होगा, करके ये मैच हो जाएगा। और फिर से ऊपर लाकर इसे इधर भेजकर हमें मैच कर देना होगा। एक और केस होता है जो ये 3 मूविंग सेट के लिए नहीं रेडी रहता है। उससे पहले हमारा पीछे ब्लैंक जगह रखकर उसे हमारा बैग में भेज देना होगा, जो इधर है। इसे हम 3 मूविंग सेट कर लिया तो हमें ऐसे मैच होता है, ये रॉन्ग है। इसलिए पहले हमें इसके पीछे ब्लैंक जगह को रखकर इसे बैग में भेज देना होता है, जैसे ये। और इसके बाद हमें ये मैच कर नीचे भेज देना होता है। तो ये था हमारा आज का वीडियो का लास्ट केस। पिछले वीडियो में हम
PLL के बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए हम ये वीडियो स्टॉप करता हूँ। पिछले वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम आपको लिंक मिल जाएगा।